एक जंगल में एक गरीब तोता रहता था जिसकी बात कोई नहीं सुनता था। एक दिन उसे नदी किनारे एक चमकता हुआ सुनहरा पंख मिला। जैसे ही उसने पंख लगाया, आसमान सुनहरा हो गया। अगली सुबह वहां एक जादुई गाने वाला पेड़ उग आया। हवा चलती तो पेड़ से मीठी धुन निकलती। सब तोते की तारीफ करने लगे। वो जंगल का खास बन गया। लेकिन एक दिन उसके मन में घमंड आ गया। जैसे ही उसने पेड़ को अपने लिए बंद किया, धुन रुक गई। पेड़ बोला, संगीत बांटने से बढ़ता है, छिपाने से खत्म हो जाता है। और पेड़ खामोश हो गया, क्योंकि किसी ने इस कहानी को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।